हाय गाइस, मेरा नाम राहुल है और ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं एक मैट्रेस का रिव्यू करने वाला हूँ। तो ये मैट्रेस वेकफिट कंपनी की मैट्रेस है और ये मैंने खुद ने अपने पर्सनल यूज़ के लिए मैंने इसे बाय किया है। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है और जो भी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है इस मैट्रेस के साथ। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले इनके प्रोडक्ट के बारे में मैं बताता हूँ। ये कंपनी के इसमें आपको एक ड्यूअल कंफर्ट मैट्रेस भी देखने को मिलता है और एक सेकंड होता है ऑर्थोपेडिक मैट्रेस। तो ऑर्थोपेडिक मैट्रेस ये थोड़ा सा जैसे कमर में दर्द है, थोड़े से सीनियर सिटीजन जो ओल्ड लोग होते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा ये मैट्रेस होता है। तो आज इस वीडियो में मैं ऑर्थोपेडिक मैट्रेस का रिव्यू करने वाला हूँ इनके। तो जो ये ऑर्थोपेडिक मैट्रेस है ये कोई भी इंसान यूज़ कर सकता है। ऐसा नहीं है कि जिसके कमर में दर्द है उसी के लिए ये अच्छा है, ऐसा नहीं है। आप नॉर्मल इंसान भी इसे यूज़ कर सकता है। पहले मुझे लगा था कि ड्यूअल कंफर्ट मैट्रेस इनकी बाय करते हैं जो कि इस ऑर्थोपेडिक मैट्रेस से थोड़ा प्राइस में आधे से भी कम है, पर बाद में मैंने सोचा कि उसका वारंटी भी बहुत ही कम है। उस पर 3 साल का आपको वारंटी देखने को मिलता है और इसमें आपको 10 साल का वारंटी देखने को मिलता है। तो बाद में मैंने थोड़े रिसर्च करने के बाद मुझे थोड़ा ऑर्थोपेडिक जो मैट्रेस है उसके फीचर्स मुझे ज़्यादा अच्छे लगे, तो इसके लिए मैंने ऑर्थोपेडिक मैट्रेस बाय किया। तो अभी इसके पैकेजिंग की बात करें तो पैकेजिंग इस मैट्रेस की बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। वैक्यूम सील पैकेजिंग में आपको ये डिलीवर होता है। जो पैकेजिंग है बहुत ही कॉम्पैक्ट पैकेजिंग है, आपको कोई भी परेशानी नहीं होती है इसे यहाँ से वहाँ मूव करने के लिए। आप जैसे इसे खोलते हो 5-10 मिनट में ये मैट्रेस अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाता है। और ये जो मैट्रेस है सिर्फ आप टॉप सरफेस जो वाइट सरफेस है उसका ही आप यूज़ कर सकते हो। इनका जो ड्यूअल कंफर्ट मैट्रेस है उसमें आप दोनों साइड में यूज़ कर सकते हो। अगर आपको हार्ड साइड चाहिए तो आप दूसरा साइड यूज़ कर सकते हो। अगर आपको सॉफ्ट साइड चाहिए तो आप वाइट वाला यूज़ कर सकते हो। पर ये जो ऑर्थोपेडिक मैट्रेस है इसमें आप सिर्फ एक ही साइड से यूज़ कर सकते हो। जो वाइट वाला साइड है उसी साइड से आप इसे यूज़ कर सकते हो। चलिए इस मैट्रेस के फीचर्स के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो इस मैट्रेस में आपको 4 लेयर्स का फोम देखने को मिलता है। टॉप लेयर आती है वो कूल फोम की होती है, उसकी वजह से आपको ज़्यादा हीट ये नहीं होता है मैट्रेस। और जो सेकेंड लेयर होती है वो होती है मेमोरी फोम की, और जो थर्ड लेयर हो आपको ट्रांजिशन लेयर देखने को मिलती है। और जो लास्ट इसकी लेयर होती है वो है हाई रेजिलेंसी फोम की, जो कि थोड़ा ज़्यादा बड़ा है। तो ये 4 लेयर्स में आपको ये मैट्रेस देखने को मिलती है। तो इस मैट्रेस की और एक ख़ास बात है कि इसमें मोशन ट्रांसफ़र ज़्यादा नहीं होता है। अगर एक साइड पे आपका पार्टनर बहुत ज़्यादा हलचल कर रहा है तो उसके वजह से आपकी नींद ख़राब नहीं होगी, तो आपके साइड पे उसका ज़्यादा कोई इम्पैक्ट होने नहीं वाला है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है मेरे हिसाब से। ये बोलने में इतना आपको इतना इम्प्रेसिव नहीं लगेगा, पर अगर आप इसे यूज़ करोगे, अगर कोई भी आपके पास छोटे बच्चे हैं और वो कूदेंगे तो अगर आपकी नींद लगी है तो आपकी नींद डिस्टर्ब नहीं होगी उसकी वजह से। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा फीचर है। तो ये मैट्रेस मैंने 1 हफ्ते से ज़्यादा यूज़ किया है, तो मुझे इसमें कोई भी बैक पेन या कोई भी बैक रिलेटेड इशू मुझे कोई भी फेस नहीं हुआ है। कंफर्ट के मामले में बहुत ही अच्छे कंफर्टेबल मैट्रेस है। ये ना कि बहुत ज़्यादा हार्ड है ना कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, तो ये मीडियम कंफर्ट आप इसे बोल सकते हो। अगर आप इसे कंपेयर करेंगे होटल के मैट्रेस से, तो होटल का मैट्रेस में आप कंप्लीटली अंदर सिंक हो जाते हो, तो आपके कमर के लिए और बैक के लिए इतना अच्छा नहीं होता है। तो उसके हिसाब से ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। तो कंफर्ट के मामले में ये मेरे हिसाब से मुझे तो ये कंफर्ट के मामले में बहुत ही अच्छी लगी है। मैं मैट्रेस लेने से पहले बहुत ज़्यादा स्केप्टिकल था इसके बारे में, क्योंकि फोम के मैट्रेस थोड़ा सा ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करते हैं, उसकी वजह से थोड़ी गर्मी आपको पसीना बैक में आ जाता है। पर ये मैं जब से मैंने ये मैट्रेस यूज़ किया है मुझे कोई भी हीटिंग रिलेटेड इशू इतना फेस नहीं हुआ है। मुझे लगता है मुझे समर तक वेट करना पड़ेगा। समर सीज़न में ही आपको इसके कूलनेस का और हीट का पता चल सकता है ज़्यादातर, पर अभी तक मुझे इसमें कोई भी हीट रिलेटेड इशू इसमें फेस नहीं हुआ है। तो चलिए बात करते हैं इसके साइज़ के बारे में। तो कौन से साइज़ में आपको ये मैट्रेस देखने को मिलती है। तो ये मैट्रेस स्टैंडर्ड साइज़ के साथ साथ आपको एक कस्टम साइज़ में भी आपको देखने को मिलती है। स्टैंडर्ड डायमेंशन होते हैं, इसके अंदर भी आपको ये मैट्रेस मिल जाती है। और कस्टम, अगर आपका बेड थोड़ा छोटा है, लेंथ में छोटा है, साइज़ में भी छोटा है, तो इसके हिसाब से भी आप कस्टम मेजरमेंट लेके उसके हिसाब से भी आप ऑर्डर कर सकते हो। जो मैंने मैट्रेस मंगाई है कस्टम साइज़ में ही मंगाई है, मैंने मेजरमेंट लेके उस हिसाब से मैंने ये ऑनलाइन मंगाई है।
तो उसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर आपको कस्टम साइज़ में ये मैट्रेस मंगानी है तो आप इनका जो यूट्यूब वाला वीडियो देख सकते हो, इसके अंदर इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं कैसे मेजरमेंट लेना है। मैंने जो मेजरमेंट जो इनके साइट पे डाला था उसी मेजरमेंट में एग्जैक्ट उस मेजरमेंट में मुझे ये मैट्रेस डिलीवर हुई है। तो उसमें भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको कस्टम ऑर्डर देना है तो भी आप ये मैट्रेस का कस्टम ऑर्डर दे सकते हो। तो और एक अच्छा फीचर है इस मैट्रेस का जो कि इसमें आपको 100 डेज़ रिस्क फ्री ट्रायल देखने को मिलती है। अगर 100 डेज़ में कुछ भी आपको प्रॉब्लम आती है मैट्रेस में तो आप इसे वापस कर सकते हो। अगर आपको ये अच्छा नहीं लगा, आपको बैक पेन होता है, अगर आपको हीट ज़्यादा लगती है मैट्रेस में, तो आप इसे वापस भी कर सकते हो। तो चलिए अभी बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो ये प्राइस के मामले में ये मैट्रेस मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। बहुत सारे दूसरे भी ऑनलाइन मैट्रेस देखे हैं पर उनका जो प्राइस था इस मैट्रेस से बहुत ही ज़्यादा था। जो ऑर्थोपेडिक मैट्रेस है ये आपको 10,000 के आसपास मिल सकती है, पर अगर आप इनके वेबसाइट से मंगाते हो तो आपको 1000 या 1500 तक आपको इसका डिस्काउंट देखने को मिलता है। मैं अमेज़ॉन का भी लिंक आपको दे दूंगा, आप रिव्यू भी चेक कर सकते हो इस मैट्रेस के। पर अगर आपको बाय करना है तो आप इनके साइट से बाय कीजिए, क्योंकि आपको 100 डेज़ का जो रिस्क फ्री ट्रायल मिलता है वो इनके साइट पे ही मिलता है, और आपको डिस्काउंट जो मिलता है वो भी इनके साइट पे ही मिलता है। आपको अमेज़ॉन पे डिस्काउंट इतना नहीं मिलेगा, और जो 100 डेज़ का रिस्क फ्री ट्रायल है वो भी आपको अमेज़ॉन पे नहीं मिलने वाला है। मैंने सिर्फ रिव्यू चेक करने के लिए मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अमेज़ॉन की भी। तो दोनों लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप दोनों तरफ से चेक कर सकते हो। पर अगर आपको बाय करना है सिर्फ इसके इनके ओरिजिनल साइट से ही आप इसे बाय कीजिए। अब बात करते हैं इसे आपको बाय करना चाहिए या नहीं। तो मेरे हिसाब से आपको इसे डेफिनेटली बाय करना चाहिए, क्योंकि मुझे कोई भी इसमें अभी तक कोई भी परेशानी नहीं हुई है और कोई भी प्रॉब्लम मुझे इसमें ज़्यादा फेस नहीं हुआ है। तो डेफिनेटली इस प्राइसिंग के हिसाब से जो 10,000 जो रेंज है उसमें ये डेफिनेटली एक वन ऑफ द बेस्ट मैट्रेस आपको ये मिल सकती है। जिस प्राइस में ये मैट्रेस मिलती है उस प्राइस में मुझे नहीं लगता कोई भी और कंपनी इस प्राइस में आपको ये मैट्रेस देने वाली है। तो प्राइस के हिसाब से भी एक बहुत ही अच्छी डील आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। अगर आपको प्रीमियम मैट्रेस लेनी है 30,000 के ऊपर की मैट्रेस, तो आप इसमें लेटेक्स जो फॉर्म आता है वो फॉर्म वाली मैट्रेस आप लेटेक्स मैट्रेस ले सकते हो, कि आपको प्योर लेटेक्स वाला मैट्रेस लेना चाहिए अगर आप प्रीमियम मैट्रेस देख रहे हो तो। नहीं तो ये मैट्रेस भी बहुत ही अच्छा है। 10,000 के अंदर रेंज में लेटेक्स का जो फोम होता है उसमें भी एयर सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलता है, तो ये भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो बजट के हिसाब से आप अपना मैट्रेस चूज़ कर सकते हो। अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा है तो आप प्रीमियम मैट्रेस ले सकते हो, उसमें आपको प्योर लेटेक्स वाला मैट्रेस चूज़ करना चाहिए। और मैं प्योर लेटेक्स वाले भी कुछ मैट्रेस के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको चेक करना है आप वहाँ से भी चेक कर सकते हो। पर अगर कोई भी आप मैट्रेस बाय करते हो प्लीज़ थोड़ा रिसर्च आप अपनी तरफ से भी कर लेना। ओवरऑल ये जो मैट्रेस है वेकफिट की मैट्रेस, ये डेफिनेटली बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, और जिस प्राइस रेंज में आपको ये मिल रहा है उस प्राइस रेंज में ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसे डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हो अगर आप कोई मैट्रेस ढूंढ रहे हो। तो ये था मेरा वीडियो वेकफिट मैट्रेस के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। अगर आपको टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है और प्रोडक्ट रिव्यूज़ देखना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।